ये क्यूट शेप्स देख के किसका मन नहीं करेगा खाने का। और जब बात बच्चों की हो तो बच्चे तो एक्साइटेड रहते हैं ऐसे इनोवेटिव फूड को ट्राई करने के लिए। ट्रस्ट मी गाइस, जब मैंने अपने बेबी को ये वाला स्नैक बना के दिया था सो उसने बहुत अप्रिशिएट करा। मम्मा वाओ यू मेड इट, मैं तो ये ज़रूर खाऊंगा। सो या एक छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट्स और कुछ इनोवेटिव हो जाना बच्चों के लिए फ़ूड के साथ बाहर का वो प्रिजर्वेटिव जंक खाने से तो स्टॉप कर ही देता है, अगर आप घर पे कुछ इस तरीके से अपने किड्स के लिए ट्राई करते हैं। मैंने भी किया था। सो या लेट मी नो इफ़ यू आर गोइंग टू ट्राई इट।